हेलो एवरीवन। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ में अनबॉक्स करने वाली हूँ एक ऐसी साड़ी जो कि बहुत ही ज़्यादा बजट फ्रेंडली है और आप इसको होली पर पहन सकते हो। बहुत ज़्यादा आपको ये भी नहीं रहेगा कि होली पे कोई आपकी साड़ी ख़राब हो गई, नया कपड़ा ख़राब हो गया। 319 रुपये की मुझे ये साड़ी पड़ी। जॉर्जेट और शिफॉन मिक्स ये साड़ी है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। इतने सारे कलर्स हैं इसमें, जो भी नाम लोगे वो कलर इस साड़ी में मिल जाएगा। और अंदर मैं इसके ब्लाउज़ पीस की अगर बात करूँ तो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये पिंक से शेड में जो एकदम प्रिंटेड सा दिख रहा है ना, ये इसका ब्लाउज़ पीस है और बाकी साड़ी इस तरीके से आपको कलरफुल मिलेगी। तो होली के लिए बहुत ही ज़्यादा अप्रोप्रिएट है। अगर अच्छे लगे तो परचेज़ लिंक के लिए कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। बाय।